दोस्तों, स्वागत है आपका ग्रेट वर्ड्स पर। तो आज मैं आपको दिखाऊंगा एक ऐसा ऐप्स जिससे आप सिर्फ बोलकर फ़ोन उठा सकते हैं या कट कर सकते हैं, स्पीकर पर डाल सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जाना है हमें अपने प्ले स्टोर पर। यहाँ पर हमें सर्च करना है बोलो, BOLO। सर्च किया, यहाँ पर अपडेट मांग रहा है, हमने इंस्टॉल किया था पहले ही। अपडेट कर लेते हैं इसको। ओपन कर दें। अब हम देखें यहाँ पे इनेबल करना है हमें। इनेबल के लिए नीचे हमने इनेबल किया है इनकमिंग कॉल के लिए। जहाँ पे आपको बताते हैं कैसे इनेबल करना है। ये आप जाएंगे बोलो पे, ये आपको टिक करना है, इसको ऑन कर देना है जो मैंने किया है पहले। बस बैक कर दें। यहाँ पे देखिए ऊपर इस सेटिंग में जाना है। सेटिंग में आपको दिखाते हैं जो एक्सेप्ट करने के लिए कॉल यस बोलना है, और भी कोई शब्द आप ऐड कर सकते हैं, कोई वर्ड। और यहाँ पे डिसलाइन करने के लिए भी कोई वर्ड ऐड कर सकते हैं आप, यस या फिर कोई डिसलाइन, कुछ भी ऐड कर सकते हैं वर्ड। और यहाँ पे स्पीकर्स के लिए भी ऐड कर सकते हैं, ये स्पीकर रहने दें, ऐसे आपको ऐड करना है। नीचे ऐड वर्ड पर जाना है, बस वहाँ पे आप जो बोल देंगे वही वर्ड ऐड हो जाएगा, उसी से आपका फ़ोन उठेगा, उसी से आप कॉल रिसीव कर पाएंगे। और यहाँ से दोस्तों आप थीम लगा सकते हैं। थीम लिखा था, इस पर जाना है। फिर आपको ये थीम यहाँ से चूज कर लेना है, कोई भी जो आपको अच्छा लगे। तो मैं ये चूज कर लेता हूँ, इसको अप्लाई कर दें। अप्लाइड हो गया है साहब। बैक करते हैं। अब देखिए हम कॉल करते हैं, ये देखिए ये वही वाला थीम आ गया। अब जैसे कोई कॉल आ रही है तो आप यस बोलेंगे तो ये फ़ोन उठ जाएगा। वीडियो अच्छी लगी हो दोस्तों तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।